हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? तो आज मैंने सुबह से ही आप लोगों के लिए ब्लॉग बनाना शुरू कर दिया है। मैंने कहा कि आज आप लोगों के साथ सुबह से लेकर के शाम तक का पूरा वीडियोस दूँगी, ब्लॉग बनाऊँगी। तो अभी बज रहे हैं 5:30 और मैं जा रही हूँ मॉर्निंग वॉक के लिए। और अभी मैं गर्म पानी कर रही हूँ, गर्म पानी पीऊँगी। उसके बाद हम लोग निकलेंगे मॉर्निंग वॉक के लिए। तो फिर आगे देखिए क्या होता है। तो ये देखिए, मैं पी रही हूँ गर्म पानी और हल्दी। और उसके बाद अभी हम चल रही हूँ मॉर्निंग वॉक के लिए। साली काम करे। आवाज करता है। तो अब मैं आ गई हूँ घर पर और देखिए रोशनी भी हो गई है। जब मैं गई थी तो काफ़ी अंधेरा लग रहा था, पर अब देखिए रोशनी हो गई है। तो अब जाऊँगी किचन में और बनाऊँगी चाय, क्योंकि गर्म पानी में पी गई थी, इस वजह से अब जाके बनाऊँगी चाय। तो आ गए हैं हम किचन में और बनाते हैं चाय। आई हूँ तो ठंडक नहीं है, बिल्कुल ठंडक नहीं है, नहीं तो जाते वक्त तो काफ़ी ठंडक थी। आप लोगों ने देखी होगी, एकदम कोहरा टाइप का था। तो चलिए चाय पीते हैं। लौंग नहीं, काली मिर्च। तो ये अदरक, इलायची और काली मिर्च। आज है संडे, तो आज नाश्ते में क्या है, चलिए देखते हैं कि आज नाश्ते में क्या है। तो ये है नाश्ता हमारा, जलेबी, ब्रेड पकौड़ा,
मीठी चटनी, और अभी मैं बना रही हूँ पोहा। तो उसके बाद इतना खाने के बाद खाएंगे पोहा, फिर 2 बजे होगा हम लोग का लंच। नाश्ता हमारा हो गया था और अब दोपहर होने वाली है, तो खाना टाइम हो रहा है लंच का। तो मैं बना रही हूँ पनीर की सब्ज़ी, चावल, रोटी, सलाद। तो ये पनीर देखिए फ्राई हो रहा है। इधर मसाले की मैंने तैयारी कर ली है। तो शाम का वक्त है और मैं बना रही हूँ नाश्ता, क्योंकि हस्बैंड आ गए ऑफिस से। उनको पकौड़ी खानी है प्याज की, तो मैं वही बना रही हूँ। चाय बन गई है और पकौड़ियाँ बनाने जा रही हूँ। तो चलिए पकौड़ी बनाते हैं और एंजॉय करते हैं चाय के साथ और चटनी के साथ। पकौड़ी, तो ये देखिए पकौड़ी और ये है चाय, और मौसम है सुहाना सुहाना, भीगी भीगी बारिश। खा रहे हैं ये। हो रहा है शाम का नाश्ता। बज रहे हैं 6:30। तो यहीं से मैं अपना ब्लॉग ख़त्म करती हूँ और फिर मिलते हैं हम लोग किसी और दूसरे ब्लॉग पे या दूसरे वीडियो पे। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और घर परिवार की देखभाल कीजिए।